हर हर महादेव दोस्तों, हम पहुंच गए धनोटू अपने जीबू भाई चांदनी बाइक रिपेयर सेंटर। एक कॉन्टैक्ट नंबर है धनोटू में, बाइक का काम करते हैं। ये अपनी रानी है एस गुड्स कैरियर। इनकी शॉप धनोटू के पास है, पुल के पास, बड़े वाला पुल जो धनोटू में स्टार्टिंग में ही आता है। यहाँ चंदेल साइकिल वर्क्स के साथ में ही है चांदनी बाइक रिपेयर सेंटर। अपनी गाड़ी है।